सत श्री अकाल जी। स्वागत है किसान वीरों तुहाडे अपने चैनल ते सीनीवाल डेयरी फार्म ते। हाँ जी वीर जी, जो अपना 22 तरीक को लाट आया सीगा 40 नगां दा जी, उहदे विचों जिहड़े अपने 6 नग बाकी उन्हां बारे तुहानूं जानकारी दिंदे आंगे। बाकी जिहड़ा अपना नवां लाट आउणा गा वीर जी ते उहदे बारे तुहानूं दस्सांगे। बाकी मेरे वीरां नूं बेनती है कि फिर इत्थे नेड़े आके ना अपने ड्रैस ते उलझ जांदे हैगे। वीर जी मेरा नाम रमनप्रीत सिंह है जी, पिंड साडा सीनीवाल कलां बड़ा सीनीवाल जी, जिला साडा वीर जी बरनाला गा, जिला साडा बरनाला गा, पिंड बड़ा सीनीवाल कलां जी। मेरा कनैक्ट नंबर लिख लो वीर जी 62 807 13 934, 62 807 13 934। बाकी ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਚੈਨਲ ਤੇ ਸਾਡੇ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਜੁੜੇ ਨੇ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਆ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਓ ਜੀ, ਨਾਲ ਲੱਗਿਆ ਘੰਟੀ ਦਾ ਬਟਨ ਦਬਾ ਦਿਓ ਜੋ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਜਲਦ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ, ਜੋ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਜਲਦ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ। ਬਾਕੀ ਵੀਰ ਜੀ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਆਉਣਾਗਾ ਸਾਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਫੋਨ ਲਾ ਕੇ ਆਉਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਾਨਵਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਵੱਡੀ ਮਾਤਰਾ 'ਚ ਆਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀਰੇ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਸੂਏ ਵੇ ਛੇਤੀ ਵਿਕ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ। ਜਿਹੜੀ ਤਰੀਕ ਬੋਲਾਂਗੇ ਤੇ ਉਸੇ ਦਿਨ ਹੀ ਆਊਗਾ ਗੀ। हाँ जी वीर जी एक नंबर पर आ जाओ जी, एक नंबर पर आ जाओ। एक नंबर भरूण बस्सी सू रही हैगी, तोड़ दिया करो माड़ी जी, तोड़ दिया करो माड़ी जी। एक नंबर भरूण बस्सी सू रही है जी, पहला सूआ मूहों 4 दंदा, तकरीबन सून नूं दिन 12 क लै जूगी। रेट इहदा हैगा 25,000 रुपया जी, रेट 25,000 रुपया। पहला सूआ सू रही है, मूहों 4 दंदा, 12 क दिन लै जू टाइम जी। तो कोई मेरे वीर व्यापारी वीर ने किसी ने जानी होए सेवा वाले ने 2 पैसे चंगे दे जूगी। बाकी वीर जी सानू कदों भी आना सानू फोन करके आना गा, क्यों जानवर साढ़े कोल बड़ी मात्रा च आउंदे आ ते रेट जायज़ होने करके वीर जी माल भी सही टाइम ही सेल हो जाता जी। इहदा रेट हैगा वीर जी 25,000। पहला सूआ 4 दंद, टाइम तकरीबन 10 तो 12 दिन लऊगी। हाँ जी 2 नंबर पर आ जाओ जी, 2 नंबर पर आ जाओ। 2 नंबर है वीर जी, दूजा सूआ सू रही है, भी तोड़ दो माड़ी जी। 2 नंबर का रेट हैगा 28,000। मूँह मत्थे की फेस क्वालिटी दिखा दिया करो। 2 नंबर का रेट 28,000 है जी। दूजा सूआ सू रही है, 6 दिन का मूँह, तकरीबन टाइम ये भी 7-8 दिन 10 दिन वांगू लै जू, 10 दिन तो पहलों सूपूगी। बाकी वीर जी अपने को ट्रांसपोर्ट का सारा साधन हैगा, 13 रुपये किलोमीटर लईदा भाड़ा। ट्रांसपोर्ट का अपने को साधन सारा हैगा, 13 रुपये किलोमीटर लैने भाड़ा जी आपां, बिल्कुल जायज़ ही हुंदा हैगा। अपना मेरे वीरां ने किसी ने लोकेशन अपनी सर्च करनी होवे वीरे साडे WhatsApp ते हैलो करके भेज दो जी। इस नंबर पर अपना WhatsApp चलदा हैगा तो असीं लोकेशन का मैसेज भेज देने। उदा भी तुसीं सर्च करनी है वीरे गूगल ते सीनीवाल डेयरी फार्म भर लो, साडी लोकेशन आ जूगी जी। हाँ जी 3 नंबर पर आ जाओ जी, 3 नंबर भी तोड़ दो वीर जी। पहला सूआ सू रही है 3 नंबर, इहदा रेट 30,000 है जी। 3 नंबर का रेट 30,000। पहला सूआ सू रही है, 4 दंद है जी, मूँहों 4 दंद है, टाइम ये भी जानी दी 8 तो 10 दिन के सूगी, टाइम 8 तो 10 दिन के सूगी। बाकी वीर जी साडे नफे जायज़ ही होंदे, किसी जानवर के सुरखी पाउडर नहीं लाउंदे गे, किसी मौली गां दे झांजरां पा दिओ भरूण बस्सी नहीं बन जाती गी। रेट अपने बिल्कुल जायज़ होंदे हैगे, क्यों खर्चे जानवर ते नहीं वाले पाउंदे वीर जी, नफा नहीं बड़ा धर देगे। इधर लाओ वीर जी 3 नंबर पर, ध्यान रखा करो माड़ा जा, 3 नंबर पर लाओ जी। बाकी वीर जी ठंडियां सील चंगियां वाकई ये जिहड़े मेरे वीर ने जर्सी रखे हो तो पता ही हैगा, देख सकते हो जिहड़ी मर्जी जर्सी हथ फेर लो, ठंडियां सील होंदियां वीर जी। 3 नंबर का रेट हैगा 30,000 जी। पहला सूआ सू रही है, मूँहों 4 दिन का, तकरीबन सून नूं 8 तो 10 दिन लै जूगी। हाँ जी 4 नंबर पर आ जाओ जी। 4 नंबर वीरे भी कॉफ़ी जर्सी है जी, 4 नंबर तोड़ दो वीर जी। 4 नंबर ये भी कॉफ़ी जर्सी है, रेट 32,000 है जी। ये भी पहला सूआ सू रही है, मूँहों 4 दंद है जी, मूँहों 4 दंद, तकरीबन ये भी 7 तो 8-10 दिन लै जू सून जी, 10 दिन तो पहलों सूगी। पहला सूआ ही सू रही है, कर्म वाली। थानू बहुत चंगा लग्या हैगा, थानू बहुत चंगा लग्या। कॉफ़ी जर्सी है वीर जी ये। 4 नंबर का रेट है 32,000 रुपया जी। 4 नंबर का रेट 32,000 रुपया जी। पहला सूआ मूँहों 4 दंद। बाकी ये कहने दी गल्लां नहीं होणगियां जी, जिहड़ी गल कहांगे उही होऊगी। बाकी मेरे वीर तरीक नोट कर लो जी, तरीक नोट कर लो, तरीक नोट कर लो वीर जी। अपने जिहड़ा नवां लाट आ रहा 26 तरीक 11वां महीना 2022, 26 तरीक 11वां महीना 2022 दिन शनिवार, उत्ते वीर जी अपने कोल परमात्मा की किरपा सदका पूरे 45 जानवर नवे आ रहे हैं, जिहदे विचों 18 बैड़ा सूईआं होईआं हैगीआं जी। उन्हां रेट वीरे आपां 28,000 तो शुरू करके जी 50,000 तक रेट जाऊगा, तो चंगे दुध वाले जानवर भी होंदे हैगे। ये जिहड़ा वीरे अपना 26 तरीक नूं लाट आउणा, सवेर दे टाइम अपने कोल गाहकी चालू आ जी। उहदी नवें माल दी वीरे वीडियो कोई नहीं पैंदी गी, कुछ वीर पुछदे भी वीडियो पावांगे, वीडियो उदां कमेंट दी पाउणे हुंदे आ वीर जी, तो उदे सानूं फोन करके आ सकदे हो जी। 26 तरीक नूं साडी सवेरे 8:30 बजे तो खरीद चालू आ जी। हाँ जी अगे आ जाओ जी, 5 नंबर पर आ जाओ। 5 नंबर
दिखा दिया करो, थानों थानलेवा दिखा दिया करो वीर जी। 5 नंबर पर आ जाओ, तोड़ दो एनू भी। 5 नंबर का रेट है वीर जी 34,000 रुपया। पहला सूआ सू रही हैगी, 2 दंद बस्सी आ, थोड़ी तकरीबन कच्ची तो हैगी 12 क दिन की, 12 क दिन की कच्ची हैगी। किसी मेरे सेब वाले वीर कोले चली गई, दुध चंगा पा दूगी। थल्लों पोली पोली बहुत अखर बहुत चंगे बस्सी दे जी, तां करके कच्ची ले ली हैगी। 10 तो 12 दिन लऊगी सून नूं जी। ठंडी सील का कोई अंत नहीं गा, बस्सी चंगी हैगी। ਇਹਦਾ रेट वीर जी 34,000 रुपया। ਇਹਦਾ रेट 34,000 रुपया हैगा जी। पहला सूआ सू रही है, मूहों 2 दंद आ। हाँ जी 6 नंबर पर आ जाओ जी, 6 नंबर पर आ जाओ। ये वीरे मदरी कोटी की बैड़ आ गई करम वाली, थल्लों चंगी खुलूगी, थन थुन का कोई अंत ही नहीं गा, चंगी दुध वाली बस्सी आ। 6 नंबर का हैगा रेट 35,000 रुपया जी। दूजा सूआ सू रही है, तकरीबन दंदी यदी पूरी आ। दूजा सूआ सू रही है जी, तकरीबन ये भी सून 8 तो 10 दिन ले जूगी। रेट 35,000 रुपया जी। हाँ जी वीरे अपना एड्रैस एक बारी फिर कन्फर्म कर लो जी। वीर जी मेरा नाम रमनप्रीत सिंह है जी, पिंड सीनीवाल कलां बड़ा सीनीवाल जी, जिला साडा बरनाला। वीर जी कनैक्ट नंबर हैगा अपना 62,807 13,934, 62,807 13,934। मेरे वीर सानू कल 25 तरीक को फोन करके पता कर सकते हैं जी भी जानवर किस टाइम पहुँचता। कल साढ़े को शाम को परमात्मा की किरपा साडा जानवर आ जाएंगे जी। 26 तरीक को बेचिंत होकर आ जाओ वीर जी। जानवर समझ आना चाहिए गा, जानवर दे के मोड़ीदा गा, अपने लम्मे चौड़े नहीं है। बाकी आप जल्द अपने फार्म तो किसी नवी वीडियो तो मिलते हैं। मेरे वीरों का वीडियो देखने लिए धन्यवाद। सत श्री अकाल जी।